Hello children, take out your Fusion Semester 2 book and open page number 3030. Here is a poem. Poem name is Two Birds on a Stone. Can you name a few birds? Which is our national bird? All birds have two wings, a beak, two eyes, two legs and two ears. The body of a bird is covered with feathers. Some birds have colors. Some birds have colorful feathers. अब क्या आप कुछ बर्ड्स के नाम बता सकते हैं? बर्ड्स तो हम रोज सुबह उठ के पहले जो हम देखते हैं, हम अगर विंडो से हम बाहर की तरफ देखेंगे तो सबसे पहले हमें बर्ड्स ही दिखेंगे। और हमें सुबह जगाता भी कौन है? बर्ड्स की आवाज़ से ही हमारी नींद जो है वो खुलती है, क्योंकि सबसे पहले बर्ड्स ही जग जाते हैं सुबह, हैं? तो आपको पता है हमारी नेशनल बर्ड कौन सी है? पीकॉक। पीकॉक बहुत ही ब्यूटीफुल बर्ड है ना, कितना सुंदर है ना, बहुत कलरफुल फेदर है उसकी। बर्ड्स जितने भी हम बर्ड्स देखते हैं जनरली हम क्या देखते हैं? उनकी दो पंख है, बीक है, दो आईज है, दो छोटे छोटे कान भी होते हैं। जनरली वो नहीं दिखते हैं हमें, बट उनके होते हैं। और उनकी पूरी बॉडी जो है वो फेदर से ढकी हुई होती है। बर्ड्स बहुत ही कलरफुल होते हैं। कुछ बर्ड्स बहुत कलरफुल होते हैं, कुछ बर्ड्स बहुत सुरीले गाते हैं, है ना? तो चलिए अब हम इस बर्ड्स की पोएम जो है वो पढ़ेंगे। लेट अस रीड टू बर्ड्स ऑन अ स्टोन। Two little birds sat on a stone. One flew away, and then there was one. The other flew after, and then there was none. So the poor stone was left all alone. One of these little birds back again flew. The other came after, and then there were two. Said one to the other, "Sir, how are you?" "Very well, thank you." "And sir, how are you?" Once again, एक बार फिर से पढ़ेंगे। Two little birds sat on a stone. One flew away, and then there was one. The other flew after, and then there was none. So the poor stone was left all alone. One of these little birds back again flew. The other came after, and then there were two. Said one to the other, "Sir, how are you?" "Very well, thank you." "And sir, how are you?" पता है आपको इस पोएम में क्या हुआ? एक बार एक बड़ा सा एक स्टोन था। वो स्टोन के ऊपर दो बर्ड्स आके बैठ गए, ओके, और दोनों आपस में बातचीत कर रहे थे। और जो स्टोन सुन रहा था तो स्टोन को भी साथ मिल गया ना। स्टोन अकेला रहता है, उसके ऊपर कोई आके बैठे, उससे आपस में बात करे तो उनको भी बातें सुनाई देती, तो उनको भी अलोन महसूस नहीं होता है ना? तो दो बर्ड्स आके बैठे थे, उनमें से एक अगर उड़ गए तो फिर स्टोन पे कितने बर्ड बच जाएंगे? 1। एक मानिए उड़ गए, 1 बच गया। ये भी बाद में उड़ गया, फिर वापस से स्टोन जो है वो अलोन रह गया, अकेला रह गया। फिर एक बर्ड्स जो उड़ के आके वापस बैठ गया। उनमें से उन दोनों में से जो दोनों के दोनों ही उड़ गए थे, उनमें से एक आके वापस बैठ गया। एक बैठा तो थोड़ी देर बाद दूसरा भी आके बैठ गए। अब दोनों ही आ गए और बहुत देर के बाद दोनों मिले तो एक दूसरे से पूछे। एक ने दूसरे से पूछे, "सर, हाउ आर यू?" तो उन्होंने क्या जवाब दिया? "वेरी वेल, थैंक यू." हमसे अगर कोई पूछेंगे कि आप कैसे हो तो हम क्या बताएंगे? वेरी वेल और
थैंक यू भी बोलेंगे ना, क्योंकि उन्होंने हमारी हालचाल पूछी है, तो हम थैंक यू भी बोलेंगे एंड सामने उनको भी पूछेंगे। तो दूसरी बर्ड जो है वो भी सामने पूछ रहा है, देखिए सर, एंड सर हाउ आर यू, आप कैसे हो, ये तो बताओ आप कैसे हो। और इस पोएम को आप प्ले भी कर सकते हैं एज एक्टिविटी। इसको आप 2 बच्चे मिलके इसको एक्ट भी करके दिखा सकते हैं। ओके, और ये जो पोएम है ये आपको नोटबुक में लिखनी है। देन एक पेज पे आप पोएम लिखेंगे और दूसरे पेज पे एक कोई भी बर्ड बनाएंगे। जरूरी नहीं कि यही बर्ड बनाएं आप, जो बना हुआ है आपके जो फेवरेट बर्ड है वो आप आपके नोटबुक के दूसरे पेज में आप बना सकते हैं। लेट अस लर्न राइमिंग वर्ड्स। कुछ हमने यहाँ पे राइमिंग वर्ड्स देखे हैं, वो कैसे कैसे देखिए। स्टोन, अलोन, वन, नन, फ्लू, यू, टू। ओके, और फिर उसके बाद जो बुक में ये बर्ड दिया हुआ है इनको आप ब्यूटीफुली कलर करेंगे। ओके, ठीक है।